कमर में यहाँ दर्द होता है? लंबी सांस लो, बाहर करो, धीरा छोड़ देना है ना, बस। छोड़ो कमर, बिल्कुल। पैर में दर्द तो नहीं? ओके, वन। इसको भी ढीला करेंगे, ठीक है, ले, बाहर करें, ढीला छोड़, बहुत बढ़िया। इसको भी पैर को ढीला छोड़ दे, बाहर करें, बढ़िया। लीजिए लंबा सांस, बाहर करें, नॉर्मल एकदम, एकदम नॉर्मल। लंबी सांस लो, बाहर करो, ढीला छोड़ दें, रिलैक्स। रिलैक्स।